हेलो हाय नमस्ते दोस्तों, आज मेरे पास है जेसीबी कंपनी का 26 mm हैमर ड्रिल। दोस्तों इस मशीन में एक दिक्कत होता है, जैसे कि हम चलाते चलाते वो कभी हैमरिंग नहीं होता है, फिर कभी साउंड बहुत ज़ोर से आता है, फिर कभी फ्री चलता है, नॉर्मली चलता है, फिर साउंड होता है। तो इसके बारे में बताऊँगा क्यों होता है। सबसे पहले मशीन को चला लेते हैं। तो ये देखिए, तो यहाँ पे बहुत ज़ोर से साउंड हो रहा है। क्यों ये हो रहा है, तो इसके बारे में ये वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मशीन को हम खोल लेते हैं। सबसे पहले हमको नॉब खोलना है, उसमें प्रेस करके, ये देखिए प्रेस करके सबसे नीचे आपको लाना है। फिर ये कोई भी टेस्टर वगैरह में आप आसानी से खोल सकते हो। तो बहुत सारा वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पे हम 4 स्क्रू खोल लेंगे। उसके अंदर जो स्क्रू है, मटर साइज खोलना कोई भी ज़रूरत नहीं है, हम उसको नहीं खोलेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे चेक करेंगे उसके अंदर क्या हुआ है, क्योंकि हैमरिंग जब हम करते हैं कभी साउंड आ रहा है कभी नहीं आ रहा है, उसका मतलब बेरिंग नहीं टूटा है, उसके अंदर कोई चीज़ ख़राब है। तो यहाँ पे देखिए मुझे साफ नहीं दिख रहा है यहाँ पे क्या दिक्कत है। यहाँ पे जो यू लॉक लगता है वो बेंड हो चुका है। यहाँ पे मैं खोल रहा हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। अभी उसको हम ऐसे खोल लेंगे, दोनों तरफ पिनने से ये निकल जाएगा यू लॉक का वो ऊपर वाला चीज़ को, ये निकल गया यू लॉक। यहाँ पे देखिए कितना बेंड हो चुका है। ये बहुत पतला सा यू लॉक लगा था, तो इसलिए ये बेंड हो चुका है। तो अभी हम उसको चेंज कर लेंगे, फिर हम चेक करेंगे ये सब जो चीज़ इसके अंदर है वो सही है या नहीं है। तो यहाँ पे जो टू-थर्ड शाफ्ट में जो स्विच एलिमेंट का बेरिंग लगता है वो थोड़ा टाल है, लेकिन ये चलेगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगा। तो हम चेंज नहीं करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, एक नया वाला यू लॉक लगाएंगे। यहाँ पे देखिए ये हेवी होना चाहिए। अगर हम हेवी चीज़ या अच्छा चीज़ नहीं लगाएंगे, क्योंकि यू लॉक जो रहता है ना उसमें बहुत हैवी प्रेशर पड़ता है, तो हमको क्या करना है वो अच्छा वाला लगाते हैं। मैक्सिमम मशीन में ये टूट जाता है, लेकिन ये एक पतला सा था, लेकिन ये टूटा नहीं है, फिर बेंड हो गया। तो इसलिए हम क्या करेंगे, उसका नया वाला यू लॉक लगाएंगे। यू लॉक लगाने का प्रोसेसिंग ये है, सबसे पहले आपको पुल बेरिंग को नीचे पुल करना है, प्रेस करना है। प्रेस करके आपको उस साइड में, उसका अपोजिट साइड में एक घाटी दिखेगा, उसके जैसे कि यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ, ऐसे हमको लगाना है। फिर हमको एक फ्लैट पेचकस का ज़रूरत है। हम ऐसे एक पतला सा पेचकस लेंगे, फिर उसके नीचे जो घाटी रहता है उसके अंदर फंसाएंगे और हम उसको ऐसे प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमको पूरा सावधानी से काम करना है, क्योंकि ये जैसे कि आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा स्लिप हो रहा है। ये स्लिप होके हमारा हाथ में भी लग सकता है और हमको डैमेज भी कर सकता है। यहाँ पे हम थोड़ा पीट लेंगे और फिर ये थोड़ा और भी जाएगा। हमको दोबारा उसको प्रेस करना है। ये परफेक्टली प्रेस करना चाहिए हमको। ये देखिए ये पूरा एंडिंग में जाकर लग जाएगा। और फिर ये देखिए, तो यहाँ पे ये लगभग ये इतना बेंड हो गया है। और इसको हमको साइड में रखेंगे और यहाँ पे थोड़ा ग्रीस देंगे स्ट्राइकर को निकाल के, क्योंकि हैमरिंग भी थोड़ा बहुत कम हो रहा था, इसलिए हम थोड़ा बहुत ग्रीस लगा के ग्रीसिंग कर लेंगे चारों तरफ। ये आइडियल का ग्रीस मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको चाहिए, जो भी स्पेयर चाहिए आपको, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। आपके एरिया में पार्सल में कर सकता हूँ। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाइए कांटेक्ट कीजिए। व्हाट्सएप का भी ग्रुप आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे जाके भी ज्वाइन कर सकते हो। तो नीचे भी आपको बहुत सारा स्पेयर का लिंक मिल जाएगा, आप जाइए अमेजन पे भी परचेस कर सकते हो। नहीं तो अगर वहाँ पे नहीं मिला तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। उसके ऊपर हमको उसका गियर हाउसिंग कवर देना है, ब्लैक वाला ये जो मैं दिया। फिर हम उसको 4 स्क्रू बिल्कुल परफेक्टली टाइट कर लेना है। तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं था, बस उसमें दिक्कत था तो वो यू लॉक का ही था, क्योंकि मशीन खोलने से पता चल जाता है उसमें क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है। तो इसलिए अगर आपका और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप खोल सकते हो, क्लियर कर सकते हो, पूरा सर्विसिंग करके आप फिटिंग कर सकते हो। बहुत सारा वीडियो में मैं आपको बताया हूँ 26 mm को, 20 mm को कैसे हम उसको सर्विसिंग करेंगे, फिटिंग करेंगे, पूरा जानकारी दिया हूँ। अगर आपको वीडियो आप नहीं दिखे हो तो जाइए मेरे चैनल में ढूंढिए, बहुत सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। नहीं तो आप में आई बटन के ऊपर आपको लिंक दिया गया है, आप वहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों हमको उसका जो स्विच एलिमेंट उसको सीधा रख के उसका
यहाँ पे जो नोब रहता है उसको परफेक्टली फिटिंग कर लेंगे और फिर अभी चलाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बहुत स्मूथली मशीन चल रहा है, तो उसमें और कोई दिक्कत नहीं। अगर आपकी मशीन में दिक्कत हो रहा है तो आप पूरा चेक कीजिए। और यहाँ पे थोड़ा हैमरिंग चेक कर लेते हैं, हैमरिंग कैसा हो रहा है, तो इसलिए मैं उसका पुश बिट लगा रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा हैमरिंग बिल्कुल सही से हो रहा है। तो मेरे दोस्तों अगर आपको इस तरह का वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साइड में दिया गया रेड बटन आप प्रेस करके बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो। सब्सक्राइब करने से आपको एक फ़ायदा होगा, मैं जब भी वीडियो डालूंगा आपके पास सबसे पहले वीडियो का लिंक पहुंच जाएगा नोटिफिकेशन बॉक्स में। तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को ऑल प्रेस ज़रूर प्रेस कीजिए। थैंक यू।